जो ओरिजिनल नेम है वो सुपर फ्लू नहीं है। हाँ। ये और पर्सनली आई लाइक दिस नेम बिकॉज की वजह से थोड़े से लोग ज़रा अलर्ट हो जाते हैं कि कुछ अनयूजुअल चीज़ आ गई। लेकिन ये बेसिकली इन्फ्लुएंजा जो कि फ्लू वायरस है उसका एक सब वेरिएंट है, और ये इन आवर सोसाइटी सिंस 1968 से ये एग्जिस्ट करता है, और डिफरेंट फॉर्म में ये हमेशा आता रहा। इस दफ़ा ये म्यूटेट कर गया। सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि ये थोड़ा अर्ली आ गया, इस वजह से इसको इस पे जो WHO है उसने थोड़ा सा रेड अलर्ट लगा दिया है कि जो जिन ममालिक में हैं वो थोड़ा सा एक्टिव हो जाएं। लेकिन ये कोविड नहीं है, ये एक सेपरेट चीज़ है, ये ज़ुकाम के वायरस का एक वेरिएंट है। तो ये फिर लोग जो कह रहे हैं कि ऐसे ऐसे रिपोर्ट सुनने को मिल रहे हैं, ऐसे केसेस आ रहे हैं, तो इससे भी अस्पताल में एडमिट हो जाता है, बंदे की सांस रुक जाती है, तो एस्थमा टाइप पेन भी शुरू हो जाता है, चेस्ट में भी पेन शुरू हो जाता है, ये सब कुछ है? जी यू राइट। हाँ सर्ज है। देखिए हम देख रहे हैं, हम अपनी प्रैक्टिस में देख रहे हैं, देयर इज़ सिग्निफिकेंट इंक्रीज इन द नंबर ऑफ पेशेंट, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन बात फिर वही आ जाती है, हाँ आप लोगों को भी पढ़ा दिया हमने और आप लोगों ने सबको पढ़ा दिया कि प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। इसमें मेरी जो ऑब्जर्वेशन अभी तक है अल्हम्दुलिल्लाह कि मोर्टेलिटी यानी डेथ नहीं बढ़ रही अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन एडमिशन बढ़ गए हैं। क्योंकि इन माय ऑब्जर्वेशन पिछले 13 साल से मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ कि जो हमारी ओल्ड एज अल्हम्दुलिल्लाह पॉपुलेशन है वो अल्लाह का शुक्र है कि अब काफ़ी ज़्यादा हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो जो ओल्ड एज है ना, जिनमें कोई ना कोई कोमॉर्बिड कंडीशन, यानी जिनको डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, स्पेसिफिकली जिनको लंग का इशू है, COPD है, एस्थमा है, ये लोग जो हैं ये थोड़ा सा लंबा इनमें काम चलता है, और अगर अनफॉर्चुनेटली उन्होंने वैक्सीनेशन नहीं कराई तो फिर चीज़ें हमारे लिए मुश्किल हो जाती हैं। अच्छा, अब ये जो लोग वैक्सीनेशन करा लेते हैं तो फिर ये सुपर फ्लू टाइप के और नए कोई वायरस, इस तरह के वायरल इन्फेक्शंस होते हैं कुछ भी, उनसे वो बच सकते हैं? ये वैक्सीनेशन वाकई दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए लोगों का अक्सर ये एक क्वेश्चन ये होता है हमसे, और हम क्योंकि आई रिमेन फोकल पर्सन ऑफ कोविड-19, तो मैं हमेशा दोनों वायरस को पैरेलल कंपेयर करता हूँ। देखिए जब हम कोविड से का जिक्र कर रहे थे शुरू में इनिशियली, तो पहले हमें पता नहीं था कि ये है क्या, इसका सर्वाइवल टाइम क्या है, इसकी ट्रीटमेंट मॉडलिटी क्या है, इसकी वैक्सीनेशन क्या है, यही सवाल थे ना हमारे माइंड में। अब आ जाए इसके पैरेलल फ्लू के, तो फ्लू का हमें पता है, ये फ्लू का वेरिएंट है, H3N2 इसका नाम है, सबक्लेड के इसको कहते हैं। इसकी वैक्सीनेशन है, जैसे इसकी वैक्सीनेशन है, क्या वो इसको कवर करती है? बिल्कुल इसको कवर करती है। क्या इसकी ट्रीटमेंट है? जो है इसकी ट्रीटमेंट है, यानी इसकी टैबलेट जो इसको ट्रीट कर, जिससे इसको ट्रीट करते हैं, विच इज़ अवेलेबल इन पाकिस्तान। तो अगर आप वैक्सीनेटेड हैं, आपको अलामत आ चुकी हैं और आप टाइम पे डॉक्टर के पास गए हैं और आपने ट्रीटमेंट ले ली है, तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह ताला होपफुली आपको बेहतर होना चाहिए। आम इंसान को कैसे पता चलेगा कि उसको ये फ्लू हो रहा है, ये आम वाला फ्लू जो नॉर्मल है, या फिर ये सुपर फ्लू जो है उसको रिएक्ट कर गया है? अच्छा देखिए अभी तक का जितना भी डाटा या जितना मैं अपने क्लिनिकल ऑब्जर्वेशन में बताऊँ, तो कोई ख़ास एक डिमार्केशन या ऐसा कोई साइन नहीं है जिस पे मैं इसको सेपरेट कर सकूं। एक चीज़ हम अगर ऑब्ज़र्व करें कि हमारी सब फैमिलीज़ में कुछ वेदर जब चेंज हुआ था, एक फ्लू लाइक सिम्टम्स हुई थी, इस वेरी अर्ली दोबारा हम सब की फैमिली में अगेन एक सर्ज ऑफ फ्लू लाइक सिम्टम स्टार्ट हो गया है कि हमें स्नीजिंग होना शुरू हो गई है, इची थ्रोट होना शुरू हो गया है, फीवर होना शुरू हो गया है, और यही अलामत जो हैं ये फ्लू की अलामत होती हैं। ठीक है, अब हम इसका बाय द वे टेस्ट भी कराते हैं विच इज़ अवेलेबल इन द मार्केट, और उससे हमें पता लग जाता है कि ये फ्लू की सिम्टम्स हैं। क्योंकि इसके साथ हम डर रहे होते हैं कोविड के साथ, तो जो कोविड की क्लासिकल सिम्टम्स जो कि बहुत ज़्यादा होती हैं, वो जिस्म में बहुत ज़्यादा दर्द का होना है, बाकी कम से कम बाकी सिम्टम्स जो हैं वो दोनों की सिमिलर ही रहती हैं। अच्छा, ये एक और चीज़ ये देखें ना कि कोविड तो खैर उसने तो पूरी आवाम को, पूरे मुल्क को, बल्कि पूरी दुनिया को हिला के रख दिया था। अब हम ये जिस तरीके के नाम सुनते हैं, फ्लू एंड देन आफ्टर द सुपर फ्लू, तो ये सब ये जो नाम रख के आवाम को डराने वाली बातें नहीं हो जाती हैं कि इनका नाम ऐसे रख दिया जाता है? हम आम इंसान जो है वैसे तो डरता ही रहेगा ना कि पता नहीं क्या हो गया है यार, ये सुपर फ्लू है, इसमें तो कुछ ये लग जाएगा किसी को, हमें कुछ हो जाएगा। अच्छा देखिए आपकी बात ठीक है, लेकिन एहतियात कैसे इस आवाम से करवाई जाए? दो ही तरीके, एक डंडा उठा लें, है ना, एक ये है कि कुछ ऐसी अट्रैक्शन की चीज़ बनाए कि शायद वो सोचें। हमने अगर हम इसका नाम सिंपल फ्लू कर दें तो उन्हें कहना ये तो होता रहता है, ये क्या बात कर दी है, तो होता रहता है। तो सुपर फ्लू से थोड़े से आप लोग भी अलर्ट हो गए हैं, थोड़े हम लोग भी जो है वो कॉन्फिडेंटली कुछ कह सकते हैं। हाँ, मतलब ये समझाने का भी एक तरीका हो सकता है। और दूसरा ये कि अब हमें ना कोविड के बाद हम भी एज अ पल्मोलॉजिस्ट भी जितनी वायरल डिजीज़ को हमने कोविड में पढ़ा, उससे पहले हम लोग इसको इतना ज़्यादा नहीं समझते थे, ना इतना ज़्यादा उसको ट्रीट करते थे।
और अगला आने वाला जो टाइम है बदकिस्मती से इन्वायरमेंटल चेंज की वजह से मेरा ये ख्याल है कि ये इन्फेक्शियस डिजीज़ का टाइम है अगला जितना भी आ रहा है, क्योंकि हमारी स्मोक अनफॉर्चुनेटली बिल्कुल ख़त्म नहीं होती, अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा कम ज़रूर है। वेदर हमारा ड्राई चलता रहता है, रेनी सीज़न ऑफ एंड ऑन होते हैं, अगर होते हैं तो बहुत ज़्यादा होते हैं, वो भी एक अपना उसका हार्मफुल इफेक्ट है। इस वजह से ये जो वेदर है आप लोगों का इस वक्त चल रहा है, इस वेदर में क्योंकि रेन कहीं पे भी क्लासिकल रेन नहीं हुई, जो कि वो सर्दियों के जो बारिशों का हम जिक्र अक्सर सुनते थे, तो रेन ना होने की वजह से और ड्राई वेदर की वजह से जो वायरल्स हैं इनका लाइफ स्पैन बढ़ जाता है। और फिर इस मौसम में बिकॉज हम सारे तकरीबन इकट्ठे बैठते हैं, कोशिश हमारी होती है हम इकट्ठे बैठें, तो वो जो बच्चों का फ्लू होता है वो बड़ों में ट्रांसफ़र हो जाता है। खुशकिस्मती से स्कूलों में छुट्टियां हैं तो आप देखेंगे कि बच्चे रिलेटिवली स्टेबल हैं। जो ही स्कूल खुलते हैं तो बच्चों को एक दूसरे से वायरल इलनेस स्टार्ट होती हैं और उसके बाद ग्रैंडफादर ग्रैंड मदर को भी वो इसका शिकार कर देते हैं। कि अब अगर हो गया है तो अब क्या कर सकते हैं? क्या नॉर्मल फ्लू की तरह इसको ट्रीट करना है, हॉस्पिटल जाना है, इसके कोई टेस्ट करवाने, क्या प्रिकॉशंस है, क्या इलाज है इसका सर? अच्छा, वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए फ्लू तो अब तकरीबन हर फैमिली में चल रहा है। आप भी राइट लेफ्ट देखें तो आपको नज़र आ रहे होंगे कि कुछ लोग जो हैं वो इसका शिकार हैं। तो पहली बात है कि अगर आपको फ्लू है तो प्लीज़ एक एहतियात करें कि आप मास्क पहन लें। आप मास्क पहनेंगे तो आपकी प्रिवेंशन भी है और आपसे वो लोग जो कि बड़े हाई रिस्क ग्रुप है वो भी बच सकते हैं। तो मास्क पहन के अगर आप घर में रहेंगे, हाइड्रेशन अच्छी रखेंगे तो यूजुअली ये ऑटो रिकवर हो जाता है। लेकिन वो लोग जो कि हाई रिस्क ग्रुप है, जिसकी हम मल्टीपल टाइम बात कर चुके हैं, प्रेग्नेंट फीमेल हो गए हैं, एक्सट्रीम ऑफ एज हो गए, जिनको डायबिटीज़ है, जिनको दिल का मसला है, जिनको स्पेसिफिकली सांस का मसला है, इन लोगों को ज़रूर डॉक्टर से रजू कर लेना चाहिए। अगर ये टाइम पे हमारे पास आ जाते हैं तो जैसे मैं पहले बता रहा था कि इसकी एंटीवायरल जो इसका कैप्सूल है इट इज़ अवेलेबल और ये कॉस्टली भी नहीं रहा। अब इस सीज़न में उसकी कॉस्ट बहुत कम है। अगर मैं कंपेयर करता हूँ पहले, तो वो पहले आते ही इम्पोर्टेड थे, अब लोकल कंपनीज़ ने भी इनको लॉन्च कर दिया है, तो ये अवेलेबल है। आप अगर डॉक्टर कहता है तो उसको स्टार्ट करें। 5 डेज़ का कोर्स होता है और अगर आप टाइम पे आए हुए हों और वैक्सीनेटेड हों तो यूजुअली ये अनइवेंटफुल ही क्लियर हो जाता है। और ये रहता कितने दिन के लिए? ये 5 to 7 डेज़ का इसका टाइम स्पेन है। 10 डेज़ में यूजुअली पेशेंट नॉर्मल पेशेंट स्टेबल हो जाता है। जिनमें कोमॉर्बिड कंडीशन है वो ज़रा लंबा चलते हैं, लेकिन अगर वो एंटीवायरल ले लेते हैं तो वो जल्दी स्टेबल हो जाते हैं। अच्छा, अब कुछ लोग हैं जिन्होंने वैक्सीनेशन करवाई हुई है, उसके बावजूद भी उनको ये जो मौसम है, ये सारा एटमॉस्फेयर उनको तंग कर रहा है। जैसे मैं अपनी बात करूंगी, मैंने भी वैक्सीनेशन ली, मेरी बेटी ने भी ली, मगर उसके बावजूद अभी भी जैसे गले में खिचखिच रहती है, बोल नहीं पाती हूँ, फिर मुझे स्प्रे की सूरत में जो है ना गले में करना पड़ता है, जिससे गला आपको सुन कर देता है। मैं क्या करूं? आई डोंट वांट टू प्रमोट द बॉटल नेम एंड स्टफ, ब्रांड नेम, बट ये देखेंगे मुझे इसके वजह से जो है ना मेरा शो चलता है। अदरवाइज तो वो ये चलता है मेरा। आई डोंट वांट टू शो यू द नेम, छुपा दी मैंने। ये कोई अच्छी चीज़ नहीं, मैं खुद बता रही हूँ, मगर मुझे इस्तेमाल करनी पड़ती है ऑडियंस। अच्छा देखिए, इसका जो मैं रीज़न जो समझता हूँ, ये वैसे सही चीज़ नहीं है ना? हाँ बिल्कुल नहीं। जो मैं रीज़न समझता हूँ वो ये है कि ये वेदर है। वेदर को आप लोग ना अंडर एस्टिमेट ना करें। ये ड्राई वेदर चल रहा है, रेनी वेदर नहीं है। मगर सर मैं तो स्टीम भी लेती हूँ। आम बंदे की ज़बान में अगर मैं वो जो उनके सवाल है उसको रख के अपने ऊपर भी बताऊँ, मैं स्टीम भी लेती हूँ सर, ठीक है। मैं गरगरारे भी करती हूँ, जो गॉगल्स होते हैं वो भी करती हूँ, सब कुछ। उसके बावजूद मुझे इतनी इरिटेशन हो रही है। इस कंसेप्ट को हमने पहले भी शायद एक चीज़ क्लियर की थी। देखिए जो स्टीम का जो कंसेप्ट है ना, या गार्गल का कंसेप्ट है, इसका सूदिंग इफेक्ट ये अपर एयरवे के लिए ज़्यादा है। मैं नमक के पानी नाक पे भी डालती हूँ। हाँ, यानी इस एयरवे को हम क्लियर कर सकते हैं। जो लोअर एयरवे है ना, उसमें स्टीम ने कुछ नहीं करना है। इसको ज़रा बड़ा क्लियरली मैं लास्ट टाइम भी समझाया था कि जो अपर एयरवे से लोअर एयरवे तक जो मैकेनिज्म अल्लाह ताला ने दिया है, उसका एक काम इस हवा को नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर पे लाना है। वो हो ही नहीं सकता कि बाहर से अगर आप 45 डिग्री सेंटीग्रेड अंदर लेके जा रहे हैं तो वो मेरे हवा की थैलियों तक भी 45 डिग्री सेंटीग्रेड लेके जाए। तो जो जितनी भी आपने मॉडलिटी की जिक्र किया, वो मॉडलिटी सिर्फ आपका ये एयरवे को सूदिंग इफेक्ट दे रही है। उसके लिए आप शहद का इस्तेमाल भी कर सकते हैं अगर आप करना चाहिए। जो लोकल टोटके हैं वो भी आपको बेनिफिशियल दे सकते हैं। लेकिन जब आप अपने घर से दरवाज़ा खोल के थोड़ी सी भी सांस ले लेंगे तो वो ये स्टार्ट कर देगा और आपको उसको रिकवर करने में टाइम चाहिए। एक न्यूज़ की ब्रेक है, उसके बाद दोबारा ज्वाइन करते हैं आपको। टेक अ ब्रेक।
ओके, वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं मॉर्निंग विद फिज़ा और आज आपके सामने सुपर फ्लू के बारे में हम बात कर रहे हैं। देखिए, आवाम डरी भी तो होती है, इसमें कोई शक नहीं है। जो सिचुएशंस होती हैं जिसमें सांस का अटकना, गले में खिंचखिच, थोड़ा सा बलगमी सिचुएशन, ये सबको हो रही है। और जिस तरीके से डॉक्टर साहब बता रहे कि कुछ चीज़ें हम सूदिंग के लिए करते हैं और हम फिर अपने आप को कह रहे थे यार इतना हम कुछ कर रहे हैं मगर हम ठीक नहीं हो रहे। अब बताएं फिर। हाँ जी, बिल्कुल ठीक कहा आपने। अच्छा, लेकिन ये है कि इसको बिल्कुल ही आप आउटक्लास नहीं कर सकते कि इसका बेनिफिट नहीं है। बच्चों में आपको पता है स्पेसिफिकली हम कुछ हद तक कुछ एज तक रिकमेंड करते हैं कि आप ये कहवा शावा यूज़ करें, इसका लोकल इफेक्ट तो ज़रूर है, देना चाहिए। लेकिन जब जहाँ तक रही ना फ्लू की बात, अब हमें इन चीज़ों को एक मेरे ख्याल में अपनी हैबिट बना लेनी चाहिए कि अगर हमें नज़ला ज़ुकाम है तो हमें मास्क को पहनना ही पहनना है। यहाँ पे हम डिले करते हैं, जब हम मास्क नहीं पहनते तो हम उसका वो टाइम जो कि स्प्रेड का होता है 1 से 3 से 5, 5 से 7 इस तरह लोगों को काफ़ी फैला चुके होते हैं। और फिर अगर आपको बुखार हो रहा है और बुखार जो है वो 2 दिन से ज़्यादा चल रहा है, आपको बलगम आना शुरू हो गया है और आपकी चेस्ट पेन हो गई है, सांस में से आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं, आप बात नहीं कर पा रहे और अब आपको पता है हर किसी के पास वो ऑक्सीजन चेक करने वाला आला भी आ चुका है, कोविड की मेहरबानी है कि वो सबके पास अवेलेबल है। तो उस पर अगर आपका ऑक्सीजन लेवल 94 या प्रेफरेबली 92 से नीचे आ रहा है तो ये वार्निंग साइन है, आपको डॉक्टर से रजू कर लेना चाहिए। ये मैं उसकी बात कर रहा हूँ जो कि रिलेटिव अडल्ट हैं। जो ओल्ड पॉपुलेशन है उसमें तो मेरा बड़ा क्लियर कट मैसेज है, प्लीज़ डिले ना किया करें, टाइम पे आएँ। और टाइम इज़ द की फॉर अस। हम लोग अंडर प्रेशर हैं, ये नहीं कि हम डॉक्टर लोग इस वक्त रिलैक्स बैठे, वी आर अंडर प्रेशर एज अ पल्मोनोलॉजिस्ट। पेशेंट भर चुके हैं, लेकिन जो टाइम पे आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह वो ट्रीट भी हो रहा है और इसमें वो डेथ रेट नहीं है जो हमने कोविड में देखी है। और इन सिचुएशंस में ये एंटीबायोटिक का भी कोर्स करवाया जाता है क्या इनको? इसमें भी ये भी ज़रूरत है? दिस इज अनदर गुड क्वेश्चन। देखिए, अब ये कहा जाता है एज पर द गाइडलाइन कि जिनको फ्लू वायरस होता है उनमें सर्टन बैक्टीरिया की टेंडेंसी बढ़ जाती है, तो बिल्कुल दिया जा सकता है, लेकिन वो भी कोई हाई फाई ग्रुप ऑफ एंटीबायोटिक्स इज़ नॉट रिक्वायर्ड। सिंपल जो आपकी अमोक्सिल एंटीबायोटिक्स होती हैं ये आपका पर्पस सॉल्व कर सकती है। अब जैसे एजोमैक्स वगैरह जो दवाएं होती हैं गले की, और जब लोग मोस्टली खाते हैं तो उससे गला बड़ा खुश्क हो जाता है, बॉडी बड़ी ड्राई हो जाती है। वो ज़ाहिर सी बात है बलगम सुखाने की, ड्राई करने की इसके अंदर प्रॉपर्टीज़ होती हैं। अब वो बहुत इरिटेट और मज़ीद करती हैं। कैसे लगता है गला भी चोक हो गया, दिमाग भी चोक हो गया, हर चीज़ आपको ड्राई और बंद लगती है। बिल्कुल। तो फिर इस तरीके की मेडिसिन मजीद नहीं ख़राब करी सेहत? हाँ जी, तभी मैंने इसका नाम स्पेसिफिकली नहीं लिया ना। तो मुझे लेना पड़ गया। हाँ, कि मैंने नहीं इसका नाम लिया। तो उसकी वजह ये कि एक तो हम चाहते हैं कि ये जो एंटीबायोटिक है ना प्लीज़ इसको सेव किया जाए, बिकॉज ये एंटीबायोटिक ड्रग ऑफ चॉइस है इन टाइफाइड, और पाकिस्तान में टाइफाइड इज़ वेरी कॉमन। और ये दवाई मोस्टली लोग जैसे ही गला खराब होता है पहले इसका 5 दिन का कोर्स करते हैं। देखिए, हमारी तो कौम अब मसला इतनी सियानी, जब हमारे पास आते हैं डॉक्टर साहब ये दवाई भी हमने ले ली, ये भी ले ली, ये भी ले ली, तो फिर हम अक्सर ये कहते हैं हम फिर दवाई दे सकते हैं, दवाई तो खत्म हो गई। तो मसला ये है कि जो एंटीबायोटिक्स है उसका काम जो है ना वो डॉक्टर के यही रहने दें। और गवर्नमेंट से मेरी रिक्वेस्ट होगी कि ये जो एंटीबायोटिक्स है ना ओवर द काउंटर ना दी जाए प्लीज़। अच्छा, आपको पता है 2015 में 10 मिलियन पीपल, बल्कि इससे भी ज़्यादा शायद, विल डाई ओनली बिकॉज ऑफ एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस, यानी वो बैक्टीरिया जो कि हमारी नॉर्मल एंटीबायोटिक को रेजिस्टेंट कर चुके होंगे। तो एंटीबायोटिक जो है ना उसको हमें ऐसे नहीं लेना चाहिए अनटिल डॉक्टर आपको रिकमेंड नहीं करता। ओके। अच्छा, और आखिरी ये मुझे बता दीजिएगा कि कितने दिन तक, जैसे आपने बताया कि 5 से 7 दिन तक ये फ्लू रहता है, मगर जब ट्रीट करें तो, या फिर अगर हम 5 से 7 दिन तक इसका वेट करें खुद ही चले जाता है, ये भी क्लियर करना? हाँ जी, डिपेंड करता है व्हाट इज़ योर एज, डिपेंड करता है आप स्मोकर हैं कि नहीं, आप वेपिंग करते हैं कि नहीं करते, आपको कोई और रिस्क फैक्टर है कि नहीं। अगर आप नॉर्मल हेल्दी अडल्ट हैं तो उसमें टाइम स्पेन इतना ही होता है, ठीक है। अब एक चीज़ जिस वजह से सारी ग्लोबली थोड़ा सा हम अलर्ट हुए हैं ना, वो ग्लोबली एक चीज़ को याद रखें, ये थोड़ा अर्ली सीज़न है। जो प्योर फ्लू वायरस था हमारे पास भी, हम लोग भी जो देखते हैं वो थोड़ा अर्ली ऑफ जनवरी या लेट ऑफ जनवरी में आता है। तो अर्ली स्टार्ट से हम थोड़ा सा अलर्ट हो गए हैं कि ऐसा ना हो कि ये वेव परसिस्टेंटली लॉन्ग हो और एडमिशन इतने हो जाए कि हॉस्पिटल अंडर स्ट्रेस आ जाए। बाय द वे यूके में ऐसा है, हॉस्पिटल जो हैं वो अंडर स्ट्रेस आए हुए हैं बिकॉज ऑफ द एडमिशन, लेकिन मोर्टेलिटी यानी डेथ जो है वो इतनी ज़्यादा नहीं है कि हम परेशान हैं। और ये जो प्रेग्नेंट ख़वातीन होती हैं उनके लिए किस हद तक ये सुपर फ्लू नुकसान? बिल्कुल, ये इनको तंग करता है, लेकिन इससे मैंने फिर बताया कि डेथ की जो है ना रेशो वो नहीं अभी बढ़ी। आपको अर्लीस्ट डॉक्टर को कंसल्ट करना। अच्छा, तंग तो करा, मगर जो बच्चा है आने वाला उसके लिए भी कोई, उसकी नशोनुमा के लिए, उसकी ग्रोथ के लिए उसको डिस्टर्ब करेगा? नॉट रियली। उसके किसी ब्रेन फंक्शन को, किसी चीज़ को? नॉट रियली, डिपेंड अपॉन कि खुदा न खास्ता अगर वो अनलकी फीमेल है और वो आईसीयू एडमिशन में चली जाती है, इतना क्रिटिकल हो जाती है, तो एज़ फार एज़ फ्लू इज़ कंसर्न अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक ऐसा सिनेरियो नहीं है।